और मैं नीचे हो गया तैयार। खत्म है भाई। ये पीछे से जो प्रहार करते हैं ना भाई, ये बेशरम के गिरे हुए लोग हैं। ये तो पीछे से प्रहार मारे, दिस इज नॉट गुड। ये पीछे से वार करते हैं बार बार, समझ रहे हो? इनसे कुछ होता नहीं है। देखो सेकंड पे मैं हूँ, एक बंदा आगे मेरे से, उसने मेरे को पीछे से वार नहीं किया, ठीक है। लेकिन ये जो बाकी बंदे पीछे बैठे, ये पीछे से वार करते हैं बार बार, ताकि बाप को गिरा सके, समझ रहे हो भाई? कम ऑन, वेरी नाइस। अरे पागल है क्या भाई? ये पुलिस कार पागल है कसम से। मैं इसको टर्न कैसे करता, इसका अगला टायर उठ गया हुआ, मैं क्या बोलूं भाई।